हस्बैंड कमल गुप्ता का 2 साल पहले डॉक्टर विकास जी ने किया था ऑपरेशन नोज का, और वो इतने आराम से अब सो रहे हैं और मुझे भी सोने दे रहे हैं, एंड आई एम वेरी हैप्पी, ही इज ऑल्सो वेरी हैप्पी, ही इज हेल्दी फाइन एकदम। एंड आई वुड रिकमेंड किसी को भी नोज की इस तरह की प्रॉब्लम है तो वो ज़रूर इनके पास आए और अपना ऑपरेशन कराएं, क्योंकि मैं भी बहुत डर रही थी इनके पास आके ऑपरेशन कराने के लिए, लेकिन कराने के बाद ही इज स्लीपिंग वेल, वेरी वेल, एंड आई एम वेरी हैप्पी अबाउट इट। क्या प्रॉब्लम थी पहले? प्रॉब्लम पहले ये ऐसी थी कि ये बहुत ज़्यादा स्नोर कर रहे थे, सो नहीं पाते थे, कंटिन्यूअस पूरी रात जागते थे, लास्ट में नींद की गोलियां भी ले रहे थे, एक लेनी शुरू की तो भी नहीं सो पाते थे, 2 लेनी शुरू की तो भी नहीं सो पाते थे, लेकिन अब ये एकदम पीसफुली सो पा रहे हैं, स्नोरिंग भी इनकी एकदम खत्म जैसी सी हो गई है, एंड ही इज वेरी हैप्पी, पीसफुल, हेल्दी। सो प्लीज जो भी डर रहा है सर्जरी कराने के लिए, प्लीज ना डरें और करा लें, क्योंकि देन यू विल लीड अ वेरी नाइस लाइफ, बेटर लाइफ। दिस इज व्हाट आई थिंक। आई एम वेरी थैंकफुल टू डॉक्टर विकास कि उन्होंने इतने अच्छे से इनकी इलाज की और ये एकदम ठीक है। और मैं अपनी फ्रेंड को भी लेकर आई हूँ, उनको भी सेम तकलीफ थी, इनका नाम यास्मीन काटगरा है, और इनको भी सेम मेरे हस्बैंड की तरह ही तकलीफ है, इनकी और भी वर्स है, और अभी ये भी सर्जरी कराने वाले हैं 23 जनवरी को। आज इनके सब रिपोर्ट्स वगैरह आ गए हैं, एंड आई होप कि वो भी बहुत जल्दी हेल्दी और अच्छी तरह से सोएगी आराम से सर्जरी के बाद।